ये देखो बच्चों, पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता बहुत खूबसूरत होता है और ये इंसानों की आवाज़ भी नकल कर सकता है। ये देखो बच्चों, स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गुरैया कहते हैं। यह एक छोटा और ख़ूबसूरत परिंदा होता है। देखो बच्चों, पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर हिंदुस्तान का कौमी परिंदा है। ये देखो बच्चों, काऊ। काऊ को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवा काले रंग का परिंदा होता है, बहुत होशियार माना जाता है। देखो बच्चों, पिगोन। पिगोन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर अमन की अलामत समझा जाता है और ये बहुत खूबसूरत होता है। देखो बच्चों, ईगल। ईगल को हिंदी में शाहीन कहते हैं। शाहीन बहुत ऊंचा उड़ती है और ये बहुत होशियार होता है। देखो बच्चों, ओयल। ओयल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। ये ज़्यादातर रात को जागती है। ये देखो बच्चों, डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। ये पानी में तैरना पसंद करता है। ये तालाबों में रहता है। ये देखो बच्चों, हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी अंडे देती है। ये एक घरेलू परिंदा है। ये देखो बच्चों, स्वैन। स्वैन को हिंदी में हंस कहते हैं। ये बहुत खूबसूरत और सफ़ेद रंग का परिंदा होता है।